तो गाइज मैं आप सबको बता रही हूँ, अगर कभी भी आपका सूट का चौक जो होता है ना का खुला हुआ पार्ट अगर ज़्यादा नीचे रहता है तो उसको ऊपर करने के लिए तो सबसे पहले ये सिलाई खोलना पड़ता है। इसकी सिलाई खोलने के बाद फिर यहाँ की भी खोलना पड़ता है। यहाँ से थोड़ा इधर क्रॉस में लेके जाएंगे, फिर मोड़ के इसे सिलेंगे जब इसका चौक ऊपर बनेगा। तो चलिए हम करके दिखाते हैं। यहाँ पर सिलाई हमारी खुल चुकी है। अब हम इसका चौक यहाँ तक था, देखिए यहाँ तक था, हमको इतना करना है। तभी करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो गाइस यहाँ पर हमारी सिलाई हो चुकी है। इसको मैं 2 इंच चौक ऊपर रखी हूँ, 2 इंच नीचे था तो टाइट हो रहा था गाइस। और आपको बता ही दी हूँ कैसे खोलना है और कैसे करना है इधर का भी। और मैंने यहाँ का लैश निकाल के यहाँ पीछे के भाग में लगा दी हूँ, देखिए। और यहाँ पर जॉइंट भी लगा है। और आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।